In our previous vlog, we completed the beautiful and surreal drive from Manali to Leh over 2 days. However, our destination was still away, the quaint little village of Turtuk near the Indo-Pak border, where we were to join the Teach for Ladakh project as volunteer teachers. We stayed in Leh for about 2 days to acclimatize ourselves. In the meantime, we also figured out our permits from the Deputy Commissioner's office. Why are you so happy, Sudhanshu? Because we got the permit! Yay! Well, Ladakh is in a close proximity with international borders. Isiliye, it comes in the protected areas list of India. Yani ki, as a visitor, when one wants to go out of Leh anywhere else in Ladakh, it is important and necessary to carry a permit on yourself. This permit, which is generally a tourist permit, can be applied on an online portal. Us portal ka link is there in the description box. You apply on it online with your Aadhaar card, etc. And you get that permit in a soft copy form, which you can carry on your phone and show on the police check posts. However, agar aapka purpose is anything other than tourism, for example, something like us, where we are volunteering and need to stay for a long time, you need to apply for a special permit, जिसके लिए आपको खुद फिजिकली DC and SDM ऑफिस जाना होता है इन द ले सिटी एंड गेट द परमिट इन अ हार्ड कॉपी फॉर्मेट बाय सबमिटिंग रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स। इट इज़ एडवाइज कि आप इस हार्ड कॉपी फॉर्मेट की हार्ड कॉपी परमिट की मल्टीपल कॉपीज साथ लेकर चलें, बिकॉज एट मेनी ऑफ द पुलिस चेक पोस्ट यू विल बी रिक्वेस्टेड टू सबमिट अ कॉपी ऑफ दैट परमिट। और फिर हम निकल पड़े तुर्तुक की ओर। राइट एट द बिगनिंग ऑफ द ड्राइव हमें मिला खारदुंगला, जिसके जस्ट पहले फर्स्ट पुलिस चेक पोस्ट मिलता है। सिचुएटेड एट 17,600 फीट, इट्स फेमस एज वन ऑफ द हाईएस्ट मोटरेबल पासेस इन द वर्ल्ड। डिस्पाइट बीइंग द मंथ ऑफ जुलाई, यहाँ पर हमको इंटेंस क्लाउडी सिचुएशन एंड माइल्ड स्नोफॉल मिला, एंड इट वॉज एब्सोल्यूटली मैग्निफिसेंट एंड थ्रिलिंग टू ड्राइव ऑन दिस रोड इन दिस वेदर। यहाँ पर एक बुद्धिस्ट कोम्पा, एक आर्मी का परमानेंट पोस्ट, एक कैफे एंड इवन एक SBI का ATM भी है। लेट अस आल्सो शो यू व्हाट खारदुंगला लुक्स लाइक इन क्लियर वेदर। खारदुंगला से हम आगे बढ़े नुब्रा वैली में, एंड हियर वी डिस्कवर्ड बाय चांस अ यूनिक प्लेस व्हिच वी कुड नॉट फाइंड एनीवेयर ऑन द मैप। इट वाज अ स्मॉल एंड ब्यूटीफुल लेक, इन मिडल ऑफ व्हिच वाज अ बुद्धा स्टैचू, ऑलमोस्ट लाइक एन आइलैंड। अगर आप भी यहां आना चाहते हैं, देन कीप एन आई आउट ऑन योर राइट व्हेन ड्राइविंग टुवर्ड्स नुब्रा वैली फ्रॉम खारदुंगला। ड्राइविंग थ्रू नुब्रा वैली makes you feel that you are witnessing paradise on earth. कहीं बादलों से भी ऊंचे पहाड़, कहीं बहती हुई नदी और कहीं दूर तक फैले हुए हरे मैदान। यहां से हमारा अगला स्टॉप बना डिस्किट, which is one of the major towns in Nubra. It's also home to Diskit Monastery, which is the oldest and largest Buddhist monastery in the Nubra region. It's characterized by a beautiful statue of Jampa or Maitreya Buddha, which is 32 meters long and was consecrated by His Holiness the Dalai Lama himself in 2010. Just 7 kilometers from Diskit lies a very popular tourist attraction, the sand dunes of Hundar. Hello guys, hum pahunch chuke hain sand dunes of Hundar mein. This is a place somewhere between Leh and Turtuk. About 125 kilometers from Leh and 75 kilometers back from Turtuk. यहाँ पर बहुत सालों पहले, कई सैकड़ों साल पहले, मंगोल्स आया करते थे। मंगोल्स ने टेरिटरी पूरी जीती थी, ऐसा हमारे गाइड सारा जी ने बताया। एंड देन दे हैड अ ट्रीटी विद द किंग लोकली, एंड यू कैन सी सैंड ड्यून्स ओवर देयर। दीज आर ऑल सैंड ड्यून्स। इट्स अ वेरी सरप्राइजिंग थिंग कैसे पूरे टेरेन के बीच में सिर्फ इतने ही लैंडस्केप में सैंड ड्यून्स हैं। आसपास बाकी सब जगह हरियाली, पत्थर या पहाड़ हैं, सिर्फ उतने ही एरिया में सैंड ड्यून्स हैं। यहाँ पर कैमल राइड होती है जो आप कर सकते हैं। And these camels were actually gifted by Mongols to the then kings, and their descendants are now being used here for the business here.
beautiful place. You should come here and have a look and see. Ahead of this lies a spot which is a must-do on this route, the Shayok War Memorial. हम खड़े हैं सियाचिन वॉरियर्स वॉर मेमोरियल पर. दिस वॉर मेमोरियल इज अबाउट 170 किलोमीटर फ्रॉम ले और दुर्ग के रास्ते में पड़ता है. ये करीब 30 किलोमीटर है बॉर्डर से. इट्स अ वेरी नाइस प्लेस टू सी. यहाँ पर आप देख सकते हैं हाउ अ सियाचिन वॉरियर इज पेड. जवान पहले भर्ती होता है लेकिन सियाचिन वॉरियर्स नीड टू बी स्पेसिफिकली ट्रेंड इन हार्श कंडीशंस में सर्वाइव करने के लिए, फाइट करने के लिए. देख सकते हैं कैसे उनकी जर्नी आती है और कैसे सियाचिन वॉरियर -30 से लेकर -60 तक के टेम्परेचर्स में भी सरवाइव करते हैं, पहरा देते हैं और फाइट भी करते हैं. प्लेस इनसाइड हैज वॉर मेमोरियल व्हिच यू कैन सी ओवर देयर. देन देयर इज अ रिफ्रेशमेंट स्टॉल जहां पर आप एक छोटा सा ब्रेक भी ले सकते हैं. प्लस देयर इज अ सोवेनियर शॉप जहां पर एक्चुअली बहुत सारे ऐसे सामान मिलते हैं व्हिच आर आर्मी टाइप, आर्मी रिलेटेड. ऐसे जैकेट्स हैं, टी शर्ट्स हैं, कैप्स हैं जो आप खरीद सकते हैं एंड यू कैन पे अ ट्रिब्यूट. यू कैन फील कनेक्टेड टू योर इंडियन आर्मी. फाइनली After a long drive of 200 kilometers in 6 hours, हम पहुंच गए अपनी मंजिल द तुर्तुक विलेज. मिलेंगे जल्द ही तुर्तुक की कुछ खूबसूरत कहानियां लेकर. तब तक stay tuned and शबा खैर. If you like our videos, do not forget to like and subscribe to our channel and please do share it with your family and friends. और अगर आपके पास हमारे लिए कुछ questions या suggestions हैं, you can please drop them in the comment section below. Thank you. Bye-bye.